गुड मॉर्निंग सर। गुड गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर। व्हेन विल वी डू आवर सर रीजनिंग सिलेबस ऑफ UT3? यस सर। आफ्टर कंप्लीटिंग दिस चैप्टर। Congruence. Sir, there is one direction chapter also. Okay, sir. From which date your UTs are started? Sir, 25. After 25. 25th. Yes, sir. After the next week on Monday. Sir, and sir, reasoning is on 29. Okay. Can you tell me the name of the chapters which are there in reasoning? Directions and rankings. Yes, sir. Sir, I am telling. Sir, direction and rankings. I saw. Direction and ranking. Sir, direction and ranking. And what is the syllabus for math? Sir, ratio. Sir, ratio and proportion, percentage, properties of triangle. Properties of triangles. Sir, we have completed math syllabus. Okay. And how much of the math syllabus is left for the final exams? Kaun se chapters bache? Sir, done. Sir, only congruence and mensuration. Good morning, sir. Yes, sir. And constructions. Good morning. I think constructions is also left. Yes, sir. Yes, sir. Sir, in math we have linear equation, ratio, proportion, unitary method, percentage, simple interest, properties of triangle, congruence, construction, mensuration, collection and organization of data. That means congruence, construction and mensuration, these three are left. Yes, sir. Yes, sir. We will try to finish the syllabus till 10th of February. Bada mushkil hai, but let's try. 10th February. So, but mensuration will take a lot of time. It will take 20 days, 20 to 25 days, 20 days nearly. So we start from 20th of January. I think we can finish it till 10th of Feb. I think you have to take extra periods. To finish it on 12, 10th of Feb. Yes, sir. I automatically get a lot of extra periods in your class. A lot of arrangements. Yes, sir. But those periods are generally wasted in completing the syllabus of other sections. We are not able to use those periods properly. Sir, we do activity or you give us revision? Most of the times. Okay, so let's start with the topic. We were discussing that how to use different conditions for congruency to prove that two triangles are congruent. Yes, sir. SSS, sir, side angle. RHS. Yeah. Okay, so few more things. The one on the few more things here to please note that I will
be telling you before starting the exercise that it is very important to write, when you are writing the congruency of two triangles, it is very, very important to write the corresponding parts in proper order. So I have drawn two triangles here. This is triangle ABC. And suppose this is triangle PRX. Okay. Would be naam de diya maine. PRX suppose. Okay, sir. And now I tell you that side AB is equal to PX. Angle B is equal to angle P. And the side BC is equal to the side BR. First of all, can we say that the two triangles are congruent? Yes, sir. Yes, sir. They are using sir, angle side. Yes. Yes, the two triangles are congruent by the property. SAS, side angle side. Side angle side. Absolutely. SAS. By the property SAS, the two triangles are congruent. How should I write? Triangle ABC is congruent to triangle. Congruent to triangle what? RPX. XPR. Correct. XPR. Why only XPR? The answer dekhiye. Main agar aise likh raha hu, it is absolutely correct. Aur agar main aise likh raha hu, triangle ABC is congruent to, very important thing, very, very important thing, all of you, please pay attention on this. It is a very important thing. Triangle ABC is congruent to triangle. Suppose main aise likh deta hu PRX. It is wrong. This is wrong. First one is correct, second one is wrong. Let us understand why the first one is correct and why the second one is wrong. Yahan par angle B mera udhar se kaun se angle ke equal hai? Angle B kiske equal? E. Angle B. Sir, angle B. तो corresponding part क्या है, angle B के corresponding क्या है, angle P है. यहाँ पर हम angle R को B के corresponding नहीं बुलाएंगे. Corresponding word का meaning समझ में आ रहा है आपको? B के corresponding R नहीं है, B के corresponding angle कौन सा है, P है. समझ में आ रही है बात? तो therefore यहाँ पर मैंने अगर second position पे, if I am writing in the first one, this is the first, this is the second, in the first one if I am writing angle B on the second position, कहाँ पे लिखा है मैंने? Second position पे, बीच में लिखा है. तो उधर से मैं P को भी बीच में ही लिखूंगा. और यहाँ पर क्या किया था मैंने? Angle B मैंने यहाँ पर बीच में लिखा है, लेकिन P कहाँ लिख दिया? Starting में. That is why this is wrong. खाली angle B नहीं, बाकी चीजें भी अगर आप ध्यान से देखें तो वो भी मैंने बहुत कायदे से ऑर्डर में लिखी है. इवन इफ आई एम राइटिंग एंगल ट्राइंगल एबीसी इज कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल एक्सपीआर, और उधर मैंने ऐसे लिख दिया ट्राइंगल एबीसी इज कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल आर पी एक्स, स्टिल इट इज रॉन्ग. अभी भी ये गलत है. देखिए बी यहां पर बीच में है, पी यहां पर बीच में है, बट अभी भी ये रॉन्ग है. आइए देखें क्यों रॉन्ग है. आपको फिर साइड्स को भी चेक करना है. The side AB is equal to which side from that triangle? AB के equal side कौन सी है? सब PX. PX. तो AB मेरे यहाँ पर starting के दो letters क्या बना रहे हैं? AB, side AB. वहाँ पर starting के दो letters क्या बनाने चाहिए? Corresponding side क्या है? XP. बन रही है XP? सही है ये या नहीं? Yes, sir. Yes, sir, सही है. यहाँ पर देखिए, यहाँ पर स्टार्टिंग के टू लेटर्स क्या है? ए बी. वहां पर क्या आ रहे हैं स्टार्टिंग के टू लेटर्स? आर पी. इज ए बी इक्वल टू आर पी? क्या ए बी आर पी के इक्वल है?
इससे तो ऐसा ही लग रहा है यहाँ पर देख सर दैट ए बी इज इक्वल टू आर पी दैट इज व्हाई दिस इज रॉन्ग नो सर मेरी बात समझ में आ रही आर यू ऑल एबल टू अंडरस्टैंड दिस यस सर यस सर यस सर शुड बी रिटन इन करेक्ट ऑर्डर अगर मैं यहाँ पर स्टार्टिंग के दो लेटर्स मैंने अगर सही से लिख दिए तो थर्ड लेटर अपने आप करेक्ट पोजीशन पे आ जाएगा आइए चेक करते हैं कैसे आया लुक एट द साइड बीसी बीसी इज इक्वल टू लास्ट के टू लेटर देखिए बीसी द साइड बीसी इज इक्वल टू साइड पीआर बीसी इज इक्वल टू पीआर लास्ट टू लेटर्स बीसी लास्ट टू लेटर्स पीआर इज इट रिटन करेक्टली यस एब्सोल्युटली करेक्ट यहां पर अगर मैंने कहीं पर भी एक गड़बड़ कर दी तो बाकी चीजें अपने आप गलत हो जाएंगी BC is equal to PR. In actual, it is equal to PR. But यहाँ से देख करके क्या लग रहा है? BC is equal to PX. Wrong. PX. गलत है ये. समझ में आ गया या नहीं आया? If I ask you questions related to this, will you be able to answer? Yes, sir. Yes, yes sir. Okay. So I am going to make two triangles. देखने में तो ऐसे यहाँ पर बिल्कुल एक जैसे से लगेंगे बट थोड़ा सा मैं चेंज करूंगा दोनों ट्राइंगल्स में आई विल राइट कॉन्ग्रुएंसी एंड देन आस्क यू दैट विच एंगल ऑफ विच साइड इज इक्वल टू विच एंगल विच साइड ऑफ द अदर ट्राइंगल डी पी एस So I am writing congruency of the two triangles here. ये मैं आपको congruency. Good morning. You have missed very important thing. I think it is Chaitanya. Yes, sir. बेटा late आये हो बहुत important portion तुमने miss करा है. Sir, I will check now. Is congruent to triangle X. चलिए इन दोनों दोनों ट्राइंगल देखने में लगभग एक जैसे लग रहे हैं बट ये मैंने इफ आई एम टेलिंग यू दैट दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट मैं उल्टा पूछ रहा हूँ यहाँ से आपसे कैन यू टेल मी लुकिंग एट दिस कैन यू टेल मी एंगल बी इज इक्वल टू विच एंगल ऑफ द अदर ट्राइंगल यहाँ से एंगल बी उस ट्राइंगल के कौन से एंगल के इक्वल है डी आपको बताया कि करेक्ट पोजीशन पे करेक्ट ऑर्डर में लिखते हैं तो बी इज इक्वल टू डी हम यहाँ पर इसको देख करके भी उल्टा भी बता सकते हैं अगर ये सही तरीके से लिखा हुआ है देन मैं फिगर में कौन सी चीज किसके इक्वल है इसको देख के बता सकता सर मींस दिस प्रॉपर्टी साइड एंगल साइड अभी नहीं कह साइड एंगल साइड ये नहीं कह सकते कि कौन सी क्राइटेरिया से हमने दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट किया है ये तो हम नहीं कह सकते वो हो सकता है किसी भी क्राइटेरिया से किया हो बट यहां से करस्पोंडिंग पार्ट्स देख करके बता सकते हैं ओके तो कैन यू टेल मी बीसी इज इक्वल टू द साइड बीसी ऑफ दिस ट्राइंगल इज इक्वल टू व्हिच साइड ऑफ दैट ट्राइंगल डीपी सर डीपी BC is equal to AP. Okay. And can you tell me angle BAC is equal to which angle? Angle BAC किसके equal है? DXP. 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 Second, first, third. BAC. BAC. Second, first, third, DXP. आ रही है बात समझ में? So angle BAC कौन सा है? Angle BAC is equal to angle DXP. That means this angle. Okay. Okay. AC is equal to the side AC is equal to which side of that triangle? AC is equal to XD. XP. AC is equal to XP. AC कौन सी है ये वाली है XP कौन सी है ये वाली है
So side AC is equal to side XP of that triangle. Similarly, we can mark other parts also. Agar main puchu AB, AB first two letter, XD, AB is equal to XB. Angle C is equal to angle P. Angle C is equal to angle P. सारे corresponding parts की हेल्प से मैंने दोनों triangles में सारी चीजें mark कर दी. Clear? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Clear? So in question number one, आपको यही करना. We are starting the exercise. It is to be done in the book only. Question one and two book में करने हैं आपको. बस यही पूछ रहे हैं कौन सी पार्ट एक ट्राइंगल का दूसरे ट्राइंगल के कौन से पार्ट के इक्वल है ये पूछ रहे हैं. तो आपको फॉर एग्जांपल फर्स्ट वाला पार्ट मैं बोर्ड पे कर देता हूँ. क्वेश्चन वन फर्स्ट पार्ट क्या लिखा है. ट्राइंगल एबीसी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल ईएफडी. तो क्वेश्चन वन में यही करना है आपको कौन सा पार्ट किसके इक्वल है बताना है. एंगल ए इज इक्वल टू एंगल एफ एंगल ई सॉरी कॉमा एंगल बी इज इक्वल टू एंगल एफ कॉमा एंगल सी इज इक्वल टू एंगल डी. साइड एवी इज इक्वल टू साइड ईएफ. एसी इज इक्वल टू ईडी. एंड फाइनली पीसी इज इक्वल टू एफडी. समझ में आ गया. कुछ बताना है इसमें बस यही लिखना था कि कौन से पार्ट किसके करस्पॉन्डिंग है वो आपको बताने हैं. कौन सी चीज किसके इक्वल है दोनों ट्राइंगल्स में. ओके ओके सर. क्लियर. कैन यू डू इट फॉर ऑल द पार्ट्स सर इन नोटबुक. इन द बुक ओनली. डू इट इन द बुक. So we have to do all the four parts. हाँ जी बेटा. So we have to do all the four parts. Yes, do all the four parts. I hope you all have done. No, sir. Sir, done. Very good. Sir, next also we have to do in book. Yeah, question number two is also to be done in the book. First part hai question two ka. Two triangles are drawn like this. A, C, B, E,
Yes, sir, they are congruent. Sir, by SAS. Yes, sir, by SAS. So it is very easy to tell that the two triangles are congruent by SAS. सबको दिख रहा है. Question 2 की बात करें. Have you all done question 1? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, all of you. Are the two triangles congruent? Question 2 ka first part hai. It is to be done in the book only. Are the two triangles congruent? Jaldi bataiye. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. By SAS. Sir, SAS. Side angle side. Gee, very good. They are congruent by the property side angle side. क्यों है साइड एंगल साइड आपको दिख रहा है दो साइड इक्वल हैं साइड AC इज इक्वल टू साइड DE साफ साफ दिख रही है BC इज इक्वल टू EF वेरी गुड एंड द थर्ड थिंग इज एंगल C इज इक्वल टू एंगल E एंगल C और E इक्वल दिए हुए हैं दैट मींस द टू ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट ओके नाउ कॉन्ग्रुएंट तो है बहुत अच्छे लेकिन कौन सी प्रॉपर्टी से कॉन्ग्रुएंट है SAS SAS Because जो एंगल है वो दोनों इक्वल साइड्स के बीच में इंक्लूडेड है इट इज एन इंक्लूडेड एंगल साइड एंगल साइड एंगल कहाँ आ रहा है दोनों साइड्स के बीच में आ रहा है तो साइड एंगल साइड ओके लिखना कैसे है एंगल ट्राइंगल ए सी बी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल नाम आप लोग बताएंगे मुझे ए सी बी इज कॉन्ग्रुएंट टू बताइए DEF EDF ट्राइंगल DEF मेरे को तीन ऑप्शन सुनने में आया अभी अभी एक बच्चे ने बोला DEF एक ने बोला yes, sir, DEF EDF sir, और DEF. एक ने बोला FDEF FDE ऐसा कुछ बोला था शायद कौन सा सही है DEF is right sir DEF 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 is correct दोनों गलत हैं क्यों गलत हैं आइए देखें क्यों गलत हैं so DEF is correct मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ let's see why एंगल सी के करस्पॉन्डिंग क्या है एंगल ई सी की पोजीशन देखिए सेकंड ई की पोजीशन क्या आएगी सेकंड इतना तो कंफर्म है दोनों की पोजीशन सेकंड आएगी अब इसके बाद साइड्स देख लीजिए यहाँ पर स्टार्टिंग टू लेटर्स क्या है ए सी तो साइड ए सी इज इक्वल टू विच साइड ऑफ दैट ट्राइंगल ए सी की इक्वल साइड कौन सी है इट इज सर डीई ए सी की इक्वल क्या है डीई तो इफ स्टार्टिंग टू लेटर्स फ्रॉम हेयर आर ए सी तो वहां से स्टार्टिंग टू लेटर्स क्या होने चाहिए डीई तो डी की पोजीशन पर चले अब डी और ई की पोजीशन पता है तो ऑब्वियसली थर्ड पोजीशन पर क्या आएगा एफ ही आएगा और चेक भी कर सकते हैं आपने एफ लिख दिया उसके बाद चेक कर लीजिए सी बी इज इक्वल टू ई एफ तो सी बी ई एफ सही लिखा है लास्ट टू लेटर सी बी लास्ट टू लेटर्स ई एफ Is it clear? Have you all understood how to write? Yes, sir. Congruency. Yes, sir. And by which criteria? Bracket में लिखेंगे by SAS. Criteria SAS. अगर मैं ऐसे लिख देता हूँ तो क्या मैं गलत हूँ? ध्यान से देखिएगा. Triangle ABC is congruent to triangle DFE. Am I right or wrong? Correct. Mm-hmm.
Yes, sir, it's correct. Sir, it is correct. अच्छा जो करेक्ट बोल रहे हैं वो हैंड रेज कर दीजिए जल्दी से. तो बाकी जो नहीं कर रहे हैं दैट मींस दे आर सेइंग दैट दिस इज रॉन्ग. सर व्हाट सर प्लीज टेल अगेन सर. मैंने सही लिखा या गलत लिखा बस इतना बताना है. ट्राइंगल एबीसी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल डीएफई इज इट करेक्ट और नो रॉन्ग. मतलब ऑर्डर आपको चेक करना है ऑर्डर सही लिखा है या गलत लिखा हुआ है. सर ओनली ऑर्डर. यस ऑर्डर देखना है क्या मैं ऑर्डर सही तरीके से लिखा हुआ है या गलत तरीके से लिखा हुआ है. एबीसी ये तो चेक करना है. ट्राइंगल एबीसी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल डीएफई मैंने सही लिखा है या गलत लिखा है बस इतना चेक करना है आपको. सर ऑर्डर के हिसाब से आपने सही लिखा है सर लेकिन अगर वैसे मतलब yes, sir. उसके हिसाब से आपने गलत लिखा है. तो दोस्त हुआ saying that it is right, please raise, raise your hands if you are saying it is right. चलिए so that means जो नहीं raise कर रहे हैं they are saying that it is wrong. अटेंडेंस आप नव्या एंजल आरव प्रांजल विदुषी. हाँ जी चलिए अटेंडेंस आप बताइए गलत है गलत लिखा है. आलिंद सक्षम भी कह रहे हैं गलत है. चलो सक्षम बताओ जरा अटेंडेंस आपको तो आवाज नहीं आ रही मुझे लग रहा है. Saksham, is it right or wrong? Achha, yes, wrong. Sir. Why it is wrong? You are saying it is wrong. Why? Kya galti hai isme? Awaaz nahi aa rahi hai mujhe Saksham ki. Saksham got disconnected. Alind, bataiye. आलिंद की भी आवाज नहीं आ रही है. लक्ष्य कुमार बताइए क्या गलती है. सर वो मैं डिस्कनेक्ट हो गया था सर इसलिए मेरा हैंड डाउन हो गया था वरना मैंने. अच्छा यू आर सेइंग दैट इट इज करेक्ट. सर नव्या व्हाट इज रॉन्ग इन दिस. विदुषी एंड नव्या कोई बात नहीं आप ये जबरदस्ती नहीं है कि आप आंसर सही दें या गलत दें बट आपको जो भी फील हो रहा है वो आप बताइए कि इसमें कुछ गलत है. अगर इसमें कुछ ये थोड़ी कि आपने अरे गलत बता दी तो मैंने आपको डांट दिया ऐसा कुछ या आपकी समझ में नहीं आई तो कुछ इसमें कुछ गलत बात हो गई ऐसा कुछ नहीं. पहले हैंड रेस से 5 बच्चों के थे. बताओ बेटा सर कांट इट बी FDE. FDE. If I am writing ABC, you are saying this could also be written as triangle ABC is congruent to triangle FDE. You are saying this that it should be FDE. Well, in your opinion, no, sir. I am asking, can't it be FDE? Okay. Okay. We will check which one is correct. Okay. चलो कोई बात नहीं. All of you, please put your hands down. Put your hands down. मैं आपको बता दूं, this is absolutely correct. Okay? ये भी सही है. आइए देखिए कैसे सही है. This is also correct and this is also correct. In fact, एक और तरीका है जो मैं आपको बताऊंगा वो भी सही होगा. अभी बताऊंगा. Triangle ABC and DFE. एक और नहीं बल्कि ऐसे एक नहीं अभी 4 और तरीके हैं जो सही है लिखने के. एबीसी यस सर देयर कैन बी 4 मोर ट्रायंगल्स फॉर्म. सर इंफॉर्मेशन के हिसाब से ये सही है. हाँ बिल्कुल सही है. देखिए सी कौन सी पोजीशन पे लिखा है मैंने. थर्ड पोजीशन पे. तो सी के करस्पोंडिंग आपको पता है कि सी और ई इक्वल है. यहाँ पर मैंने ई भी तो थर्ड पोजीशन पे लिखा ठीक है अभी तक तो ठीक है.
अभी तो सिर्फ एक लेटर चेक हुआ है, यहाँ पर सी थर्ड पे है, ई भी थर्ड पर है। साइड ए सी, यहाँ पर ए सी फर्स्ट और थर्ड लेटर से बन रही है। ए सी, ए सी के इक्वल क्या है वहां पर, डी ई है। ए सी यहाँ पर लास्ट, फर्स्ट और लास्ट लेटर देखिए डी ई, तो ए और सी की पोजीशन फर्स्ट और थर्ड है, वहां पर डी और ई की पोजीशन भी तो फर्स्ट और थर्ड है, यानी ये भी ठीक है। बी सी एंड ई एफ, बी सी लास्ट टू लेटर्स और ई एफ लास्ट टू लेटर्स, देखिए बी सी के इक्वल एफ ई, बिल्कुल सही है, साइड बी सी इज इक्वल टू एफ ई है, नहीं है लास्ट टू लेटर्स, तो सब कुछ तो ठीक है यहाँ पर, बिल्कुल करेक्ट है ये। दिस इज ऑल्सो अ करेक्ट वे ऑफ राइटिंग, इन फैक्ट आई कैन राइट इट लाइक दिस ऑल्सो, बट देयर आर टू मोर वेज। तू नहीं, अभी तो चार और तरीके हैं, देखिए कैसे। सर दिस इज साइड साइड एंगल पी ए सी, नहीं ऐसा जरूरी नहीं है बेटा कि हमें जैसा साइड एंगल साइड प्रॉपर्टीज अगर हमने प्रूव करा तो हम लिखेंगे भी उसको वैसे ही, ऐसा कुछ नहीं है, आप उसको लिख किसी भी तरीके से सकते हैं, बस ब्रैकेट में जरूर यही बताएंगे कि बाय एस एस प्रॉपर्टी कौन सी यूज करिए, एस एस प्रॉपर्टी यूज करिए, जरूरी थोड़ी है कि अगर आपने प्रॉपर्टी एस एस यूज करिए तो उसमें लिखने में भी वही चीज दिखानी है आपको, ऐसा जरूरी नहीं होता है। ठीक है, बी ए सी, बी ए सी क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, एफ डी ई, यस ये भी ठीक yes, है sir. सर EDF is equal to CAB. EDF is equal to CBE, बिल्कुल सही है, नहीं CAB. CAB is equal to EDF. हाँ ठीक है, मिश्रा जी क्लियर हो गई? आ गए मिश्रा जी, आलिंद आर यू एबल टू हियर मी, तुम्हारी आवाज नहीं आ रही है किसी से? यस सर सही है। अरविंद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड पार्ट जल्दी जल्दी बताइए अब मुझे कि आर द टू ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट एंड इफ दे आर सर नॉट कॉन्ग्रुएंट, नहीं है कॉन्ग्रुएंट सर, दे आर कॉन्ग्रुएंट, दे आर कॉन्ग्रुएंट, दे आर बाय आरएचएस, ट्रायंगल आर पी क्यू इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्रायंगल एलएमएन, मैं फर्स्ट ट्रायंगल का नाम लिखूंगा, सेकंड ट्रायंगल का नाम आप लोग मुझे लिखेंगे, ट्रायंगल पी क्यू आर इज कॉन्ग्रुएंट टू विच ट्रायंगल, एन एम एल सर, एन एम एल exactly, N M L बिल्कुल ठीक है, by RHS RHS बिल्कुल ठीक, थर्ड वाले पर आ जाते हैं, this is the answer of the second one, मैं लिखूंगा ट्राइंगल का नाम फर्स्ट वाले का, सेकेंड वाले का आप लोग मुझे बताएंगे, ट्राइंगल by सही है congruent, हाँ congruent तो है, ट्राइंगल वाई एक्स जेड इज कॉन्ग्रुएंट टू विच ट्राइंगल बताइए, टी आर एफ, वाई एक्स जेड, टी आर एस, टी आर एस, यस सर टी आर एस, टी आर एस, टी आर एस, एब्सोल्युटली करेक्ट, बाय विच प्रॉपर्टी सर, एस एस एस, यस सर एस एस एस, साइड साइड, यस वेरी गुड, ट्रिपल एस प्रॉपर्टी, नेक्स्ट वन ट्राइंगल ई एफ टी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल एम एन पी, नहीं गलत, एन एम पी, एन एम पी, यस सर एन एम पी, एन एम पी इज द करेक्ट वन, ई एफ टी इज कॉन्ग्रुएंट टू एन एम पी, ई किसके इक्वल है, एन के इक्वल है, ध्यान से देखिए ई का किसके इक्वल मार्क करा हुआ है, एन के इक्वल मार्क किया हुआ है, बुक में देखिए आप, एंगल ई इज इक्वल टू एंगल एन, यानी कि पहले ई लिखेंगे दूसरे नंबर पे, उधर से फर्स्ट नंबर क्या लिखेंगे एन, ओके
एंड एफ इज इक्वल टू एम, तो मैंने सेकेंड पोजिशन यहाँ पर एफ लिखी है, वहां पर एम लिखी है. By which property? पहली प्रॉपर्टी का नाम बताइए. ASS एंगल साइड एंगल. ASS नहीं बेटा, एंगल साइड. ASA एंगल साइड एंगल. ओके लास्ट वन. मैं फिगर बनाऊं क्या इसके, या आप लोग बुक में देख रहे हैं? सर नेक्स्ट इज AAA. सबसे पहले तो ये बताइए, the two triangles are congruent? Yes, sir. Yes, sir. ADC. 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 Angle side angle. By AAA. AAA. By angle side angle. Triple A. By angle side. Sir, I don't know property. सर तुमने एग्जाम में ट्रिपल ए प्रॉपर्टी से इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिया, तो सर भाई एंगल साइड एंगल. हां मैं बता तो रहा हूं, अगर एग्जाम में लिख दिया ना ट्रिपल ए प्रॉपर्टी से, अगर दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिया तो मैं विंडो से पूछ जाऊंगा ग्राउंड फ्लोर की. समझ रहे हो? ऐसे मत करना यार. ट्रिपल ए प्रॉपर्टी मैंने अभी मना करी थी, देयर इज नो प्रॉपर्टी ट्रिपल ए, तो कोई प्रॉपर्टी नहीं होती है. और उत्कर्ष अभी बता रहा है ट्रिपल ए, और भी एक दो बच्चों ने और भी बताया. हाँ जी सर, तो आर द टू ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट? क्या ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं या नहीं है? यस सर, बिकॉज ऑफ ए एंगल AAS सर. सर AC इज कॉमन देयर. सर AAS ए द टू ट्रायंगल्स AAS बाय AAS. The two triangles are congruent by ASA. इन दोनों में से कौन सा सही है? दोनों सही है. सर सेक. Both are correct. दोनों क्यों सही है भाई? कैसा है? दोनों सही है. क्यों सही है? क्योंकि मैं यहाँ पर दोनों चीजें यूज कर सकता हूँ. फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं AAS यूज कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर क्या बता सकता हूँ? एंगल B इज इक्वल टू एंगल C. सॉरी एंगल बी इज इक्वल टू एंगल डी 70 डिग्री. जल्दी देखिए बुक में, बी और डी इक्वल है 70 के. एंगल बी ए सी 50 है और एंगल डी ए सी कितना है? वो भी 50 है. ये दोनों 50-50 के हैं, तो दो एंगल हो गए. एंड द साइड ए सी इज कॉमन, सो कैन आई यूज द प्रॉपर्टी AAS? एंगल एंगल साइड यूज कर सकता हूँ? यस यूज कर सकता हूँ. दूसरा तरीका क्या है? एंगल साइड एंगल 50-50 एंगल देखिए इक्वल है एंड 60-60 वाले एंगल भी इक्वल है. दो एंगल्स ही हो गए. एंड दिस टाइम द साइड एसी इज बिटवीन द टू एंगल्स. दोनों एंगल्स के बीच वाली साइड एसी, 50 और 60 के बीच में कौन सी साइड आ रही है? एसी. तो कैन आई यूज एएसए आल्सो? यस एएसए भी यूज कर सकता हूं. तो ये पहला क्वेश्चन ऐसा आया जिसमें मैं दोनों में से कोई भी तरीका यूज कर सकता हूं. इज इट क्लियर टू एवरीवन और नॉट? यस सर. प्रॉपर्टी